आज से 3 साल पहले मिस अंबर तंसीर और मैंने इकट्ठे हो, उसके अंदर लेफ्ट साइड में मैडम स्टेज लगा हुआ था, आपको याद है? ये मूवमेंट कैमरे की आग में इस वक्त महफूज हो रहा था। पर बहुत सारी वैरायटी आज है, आपको बहुत सारी हमारे स्पॉन्सर्स पाक सरजमीन तरबियत से तालीम। अंबर तंसीर से भी पूछा हमने कुछ। डॉक्टर साहब फायदा आपको वेलकम करेंगे, हमारी आईयूबी जो है टीचर भी है मैडम। अच्छा ये बताएं कि कुछ गर्ल्स कह रही थी हमने ज्वाइन करना है गर्ल्स गाइड को, जो फ्रेशर है वो कैसे ज्वाइन कर सकते हैं? 3, 2 and 1, please welcome Voice of हम अभी एक बैग भी गिव अवे करने वाले हैं तो, और इसी के साथ ही ओकाश शहबाज मोहिद, इनका भी इसमें शुक्रिया फ्रॉम पाक से जमीन क्राफ्ट, जिन्होंने इतना अच्छा यहाँ पर हर स्टॉल लगाते हैं और मेरा भी इन्होंने जो है वो बॉक्स पर